बहुत समय पहले की बात है। हनुमान नाम का एक बहादुर और निष्ठावान वानर भगवान राम की सेवा में था। उसकी भक्ति, शक्ति और बुद्धिमानी की कहानियाँ पूरे संसार में प्रसिद्ध थीं। एक दिन जब हनुमान अपने राम कथा के प्रवचन में मगन थे, तभी एक भयावह समाचार आया। लंका के राक्षसों ने एक निर्दोष गांव पर हमला कर दिया था। गाँव वासियों के आंसू और उनकी विवशता ने हनुमान को विचलित कर दिया। हनुमान ने तुरंत निर्णय लिया, राक्षसों को उनके कुकर्मों का फल अवश्य